एक मंथ के अंदर 4000 चूज़े जो हैं वो हमें कितना प्रॉफिट देंगे। और ये सारे पानी वाले बर्तन हैं, एक दफ़ा चेकिंग के लिए इन सब। और अंदर से हमारा सारा शेड साफ़ हो चुका है। और इस तरफ है जी हमारा मास्टर के असील माशाल्लाह। हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप सब लोग? आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। मैं हूं मोहसिन और आप लोग देख रहे हैं मोहसिन फैक्ट टेल्स। आप सब लोगों का मैं वेलकम करता हूं हमारे इस चैनल मोहसिन फैक्ट टेल्स पर। तो अभी मैं मौजूद हूं अपने बर्ड्स के पास। अभी हम लोगों ने जाना है फार्म पर, क्योंकि हमारे आने वाले हैं चूज़े। 4000 चूज़ों का उनको क्या, देखते हैं कितने चूज़े मिलेंगे। और इस टाइम हम लोग मौजूद हैं जी अपने चूज़ों के पास, बर्ड्स के पास। माशाल्लाह हमारे चूज़े जो है काफ़ी बड़े हो चुके हैं। अभी ये मेरा ख्याल है 300 ग्राम के तो हो गए हैं ना। ये बस थोड़ा सा छोटा है, लेकिन बाकी जो है वो देखें वो भी काफ़ी बड़ा हो गया। और वो ये पीछे मुर्गी है वो ये भी काफ़ी बड़ी हो गई है। और इस साइड पर मौजूद हैं जी हमारे असील माशाल्लाह। ये अल्लाह करे कि पेयर बन जाए, मतलब मेल फीमेल हो। लेकिन देखते हैं, अभी थोड़े से और बड़े होंगे तो फिर ही पता चलेगा, क्योंकि ये असील है तो इतनी जल्दी तो पता नहीं चलेगा इनका। और इस तरफ हैं जी हमारे खरगोश रैबिट्स। इन्हें अभी मैंने लोशन डाला है थोड़ी देर पहले, आप लोगों को दिखाता हूँ। गर्मी बहुत ज़्यादा, ये मैंने इन्हें डाला है जी, इन्हें मैंने तरबूज डाला है, ये खा रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं। और ये लोशन पड़ा हुआ है, लोशन भी एक लोग खा रहे हैं। किधर अंदर चले गए हो? गर्मी बहुत ज़्यादा भाईजान। खैर इन्हें बंद करता हूँ मैं। और ये आ गया जी हमारे बर्ड्स। अभी चेक करेंगे बाद में कि इसने अंडे जो दिए हैं उनमें से बच्चे वगैरह निकल आए या नहीं। गर्मी बहुत ज़्यादा, ये पहले नीचे बैठे हुए हैं। और ये माशाल्लाह वो सामने हमारे कॉकटेल्स हैं, अंदर गया हुआ है मेल और ये फीमेल बाहर बैठी हुई है। आई डोंट नो ये कब अंडे देना स्टार्ट करेंगे, पता नहीं कब करेंगे, ये नहीं पता यार। उधर हमारे बाकी सारे पैरट्स हैं और छोटे छोटे बच्चे भी जो हैं उनके बाहर निकल आए हैं। खैर अभी हम लोगों ने जाना है फार्म पर। वहाँ पर हम लोगों ने स्प्रे की थी, जितने बर्तन थे उनके ऊपर भी की थी। तो अब आने वाले हैं चूज़े, तो जितने भी बर्तन वगैरह वो जल्दी से वॉश कर लें, क्योंकि उनमें पानी वगैरह डालकर चूज़ों को देना है। तो बहुत जल्द हमारे 4000 चूज़े हमारे फार्म पर पहुँच जाएंगे। खैर चलते हैं फार्म पर और वहाँ पर आप लोगों को जाकर मिलता हूँ। हेलो एवरीवन, तो मैं पहुंच चुका हूं अभी फार्म पर। अभी हम लोग अपने फार्म पर मौजूद हैं। और ये कपड़े सारे डाउन में करके स्प्रे मार के गया था, लेकिन बहुत ही तेज़ तूफ़ान आया, जिसकी वजह से ये सारे पर्दे जो है नीचे गिर चुके हैं। और ये पर्दा जो है यहाँ से थोड़ा सा एक कार्नर से फट चुका है। और इसका ये कार्नर जो है ये सामने लगा हुआ है, ये देखें। मतलब कार्नर पे ये जो कुंडियाँ लगी हुई थी ये वाली फट चुकी हैं, लेकिन बाकी पर्दा बिल्कुल ये वाला ठीक है और ये भी बिल्कुल ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। अभी काम ये करना है कि ये सारे पर्दे जो हैं वो उतारते हैं और इन्हें अंदर रखते हैं। और अंदर जो पर्दे लगे हुए हैं ना वो भी हम लोगों ने ऊपर इकट्ठे कर देने हैं। और उस साइड पर थैले लगे हुए हैं वो भी उतार देने हैं, ताकि शेड के अंदर जो स्प्रे की हुई थी उसकी जो स्मेल है वो ख़त्म हो जाए। मतलब हवा पूरे शेड के अंदर फिरने लग जाए, क्योंकि चूज़े हमारे आने वाले हैं। और चूज़े आने से पहले जो शेड के अंदर है ना, अब ताज़ा हवा जो है ताज़ा हवा जो है वो पूरे शेड के अंदर फैल जाए। जो स्मेल है स्प्रे की या इस तरह की कोई भी चीज़ है तो वो मतलब अब निकल जाए। और ये हमारे मतलब ईंटें जो हम लोगों ने वाइट वाश करके इधर रखी हुई हैं, ये फ़िलहाल तो कम है, लेकिन इसे बाद में ज़्यादा कर लेंगे जैसे चूज़े आएंगे। और मैंने बाहर से भी थोड़ा थोड़ा वाइट वाश किया था, ये सामने देखें इधर से किया हुआ है। और वो अपना जो है रूम है वो भी थोड़ा सा किया था। ये जब चूज़े आ जाएंगे तो साथ साथ हम ना ये काम करते रहेंगे। फ़िलहाल अभी मैं घर से यहाँ आना पड़ता है रोज़, और शॉप पर भी जाना होता है। तो इस तरह ना मतलब इधर आके जब फार्म पर चूज़े आ जाएंगे तो थोड़ा ज़्यादा टाइम इधर स्पेंड करेंगे, तो साथ हम लोग काम करना स्टार्ट कर देंगे। खैर अभी ये भी नहीं उठवाया मैंने, ये मैंने कहा था लेकिन वो आए नहीं है। अब दोबारा कहूँगा तो इंशाल्लाह आ जाएंगे और ये भी उठा के ले जाएंगे। और इस तरफ है जी हमारा मास्टर केज। मास्टर केज फ़िलहाल तो रेडी है। और इधर मुझे ना एक दो छोटे छोटे सुराख नज़र आए थे, अब मुझे नज़र नहीं आ रहे। वो देखें इस जगह पे है छोटा सा सुराख, लेकिन ये है छोटे मोटे सुराख की खैर है। तो यहाँ पर रखेंगे हम लोग अपने सारे बर्ड्स। वो देखें यहाँ से नज़र आ गया, वो देखें छोटा सा सुराख उधर नज़र आ रहा है, वो नज़र आ रहा है। और ये 2 से 3 छोटे छोटे सुराख हैं, लेकिन इनकी खैर है। उम्मीद तो है कि यहाँ से बर्ड जो है हमारे नहीं निकलेंगे ऑस्ट्रेलियन पैरट, बाकी तो बड़े होंगे।
खैर यहाँ पर थोड़ा सा वाइट वॉश मैंने किया था, अगर आज टाइम लग गया तो यहाँ पर हम लोग कर लेंगे वाइट वॉश, मतलब बड़ा ज़बरदस्त माहौल हो जाएगा, पूरे के अंदर वाइट वॉश हो जाएगा। इस तरफ भी सारे, नीचे भी फर्श हम लोगों ने अच्छा सा बनाना है। उसके बाद हम इसमें बर्फ लेकर आएंगे, लेकिन जाली लगेगी इस साइड पे, इधर गेट लगेगा, और ये काम अभी होने वाला रहता है। सारे जो है पर्दे उतार के अंदर रखता हूँ, और उसके बाद जो हमारा काम है ना, ये हमारे बर्तन पड़े हुए हैं सारे, इनको बस एक दफ़ा वाश करना है, क्योंकि ये सारे बर्तन पड़े हुए हैं चूज़ों के। तो अब ये काम है कि इनको ना एक दफ़ा वाश करना है, क्योंकि हम लोगों ने की थी स्प्रे करने के बाद जब चूज़े डालने होते हैं, मतलब इनको फीड डालनी होती है, पानी डालना होता है, तो इन्हें एक दफ़ा अच्छे से वाश करना होता है। तो अब इन्हें अच्छे से वाश करेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं पर्दे उतार के अंदर रख दूं, उसके बाद इन्हें वाश करते हैं। और हमारी जो मोटर है वो भी अब अंदर लग चुकी है, पहले वो उधर थी, मुझे अकेले को उठा के उधर लेके जाना पड़ता था, जो कि बड़ा ही मुश्किल काम था। खैर अभी जो है मैं पहले पर्दे उतार के अंदर ले आऊँ, फिर बाकी काम करते हैं। और ये छिलका आ चुका है, अभी छिलका लेके आया हूँ, तकरीबन 5-10 मिनट हुए हैं। इन सब के अंदर छिलका है, इस तरह का होता है, मतलब जो चावल का छिलका होता है, ये देखें इस तरह का ना, ये है जी चावलों का छिलका। सो इन सब के अंदर यही है। ये जब चूज़ा आएगा तब हम लोगों ने, ये चूज़ा आने से पहले का ये काम है, जब चूज़ा आएगा तब हम लोगों ने शेड के अंदर ये नीचे जो है ना, मतलब छिलका बिछाना होता है, ये नीचे छिलका बिछाएंगे, और उसके बाद ऊपर अखबार रखेंगे, ताकि एक दिन का चूज़ा वो मिट्टी में चूंच वगैरह ना मारे, मतलब मिट्टी ना खाए, ताकि ये अच्छी तरह कुंडियाँ इनकी लगी होंगी। अभी ये मैंने सारे बर्तन बाहर रखे हैं, इन सब को एक दफ़ा धोना है, एक दफ़ा वाश करना है, क्योंकि सबसे पहले हमने इनको एक दफ़ा वाश करना है, क्योंकि हम लोगों ने स्प्रे की थी। तो अभी इनको अच्छी तरह वाश करके हमने अंदर रख देना, फिर जब चूज़े आएंगे तभी ये बाहर निकलेंगे। और अंदर से हमारा सारा शेड साफ़ हो चुका है माशाल्लाह। और सारे शेड के अंदर हम लोगों ने लास्ट वीडियो में पहले आपने देखा होगा, वाइट वाश सारा किया था मैंने, तो वाइट वाश तो अच्छे से हो गया है। अभी सारे बर्तन धोने हैं, तो ये सारा काम करके फ़िलहाल आज यही काम होगा, तो बाकी देखते हैं और कितना काम करता हूँ। फ़िलहाल अभी सबसे पहला काम है मैं बर्तन धो लूँ, और वो जो हमारा मतलब छिलका आया हुआ है वो मैं ना रूम के अंदर रख लूँ। फ़िलहाल रूम की दोबारा सफाई होने वाली हो चुकी है, रूम बहुत गंदा हो चुका है, ये चेक करें। ये हमारा ये रूम फिर ऐसे लग रहा है कि बहुत ही गंदा हो चुका है। ये जो थैले थे वो लगाए हुए थे वो भी मैंने उतार दिए हैं, इनको अब अच्छे से इकट्ठा करके रखना है। इसके अंदर चूना है जो साइड पर रखेंगे, नए व्लॉग में हमारा काम आएगा। बाकी इस तरह बर्तन है, ये भी अच्छे से अभी धोने हैं, और एक दफ़ा ये चीज़ें सेट करके मतलब बर्तन धो लूँगा ना, तो एक कार्नर पर हम लोग सारी सेटिंग कर देंगे। नहीं जी, बर्तन सारे मैंने जो हैं धो दिए हैं, धोए नहीं हैं, मतलब धोए तो पहले ही हुए थे, इनमें स्प्रे की हुई थी, इसलिए दोबारा एक दफ़ा ना इनको मतलब पानी से साफ़ करना था। ये सारी प्लेट्स पड़ी हुई हैं, ये सारी जितनी भी हैं, इनमें जब फर्स्ट डे का चूज़ा आएगा पहले एक दिन का, तो इसके अंदर फीड डालेंगे। और फिर जो वो रेड वाली पड़ी हुई हैं, ये लटकने वाली होती हैं, लटक भी जाती हैं और नीचे भी रख जाती हैं। ये तकरीबन 10 से 12 दिन का चूज़ा होगा तब वो उसमें फीड डालेंगे। और ये सारे पानी वाले बर्तन हैं, एक दफ़ा चेकिंग के लिए इन सब के अंदर पानी मैंने डाल दिया है, ताकि पता लग जाए अगर कोई लीक है, तो कोई बर्तन टूटा हुआ है, कोई ढक्कन टूटा हुआ है, तो उसका पता लग जाएगा। काफ़ी ज़्यादा काम कर लिया आज फार्म पर। अभी बर्तन सारे मैं अंदर रख के जाता हूँ, तकरीबन सूखने वाले हैं, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा गर्मी है, जल्दी सूख जाती हैं। थोड़े से पौधों को पानी लगा दूँ, उसके बाद हम लोग चलते हैं घर। और ये था आज का छोटा सा व्लॉग। अगर आप लोगों को आज का हमारा खूबसूरत व्लॉग अच्छा लगा तो आप लोगों ने वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करना है, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब आप लोगों ने लाजमी करना है। इंशाल्लाह 1-2 दिन के अंदर चूज़े हमारे आ जाएंगे, फिर फीड भी लेकर आनी है, अभी तिरपाल दोबारा सेट करनी है, ये सारी चीज़ें सेट करनी है। सो बहुत जल्द हमारे चूज़े आने वाले हैं। 4000 का उनको कया, देखते हैं अब कितने चूज़े मिलेंगे। 1 मंथ के अंदर 4000 चूज़े जो हैं वो हमें कितना प्रॉफिट देंगे, गोल्डन मिश्री चूज़े। और उन 4000 चूज़ों पर कितना ज़्यादा एक्सपेंस आ जाएगा ये भी आप लोगों को बताऊंगा। सो फिर मिलते हैं बहुत जल्द न्यू वीडियो में। बस चूज़े आने वाले हैं। टेक केयर। वीडियो को लाइक कर दें, कमेंट कर दें, और हमारे चैनल मोहसन पेट टेल्स को सब्सक्राइब कर लें। सो आप लोगों को अल्लाह हाफिज़ करता हूँ हमारे इस खूबसूरत फार्म से। सो टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।